कराची में इस वक्त दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है। पारा 35 सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा पब्लिक न्यूज़ मुजम्मिल फेरोजी से। जी मुजम्मिल। जी बिल्कुल, आज भी शहर कायद में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। सुबह से ही हवाओं का सिलसिला बंद है, जिसकी वजह से हब्स का समा बना हुआ है। अगर बात की जाए दर्जा हरारत की, सुबह के वक्त सबसे कम दर्जा हरारत 30 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड, जिसकी शिद्दत जो है वो 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक महसूस की जा रही है। अगर बात की जाए शहर कराची में चलने वाली हवाओं की, तो इस वक्त हवाएं 24 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही हैं। दिन के औकात में हवाओं की रफ्तार में इजाफा होगा और हवा में नमी का ज़ायद तनासुब गर्मी की शिद्दत में इजाफा करेगा। आज इस वक्त जो है हवा में नमी का तनासुब 78% रिकॉर्ड किया जा रहा है। दिन के औकात में दर्जा हरारत में इजाफा होगा और आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा, जिसकी शिद्दत जो है वो 42 से 44 डिग्री सेंटीग्रेड तक महसूस की जा सकेगी। महकमा मौसमियात के मुताबिक आने वाले 2-4 दिनों में मौसम ऐसा ही रहेगा। फिलहाल शहर कराची में बारिश के इम्कान नहीं है, बस दिन के औकात में गर्मी की शिद्दत ज़्यादा हो जाएगी। शाम को हवाएं बहाल होने से मौसम बेहतर हो जाएगा। अगर बात की जाए शहर कराची की फ़ज़ाए मयार की, तो शहर कराची का फ़ज़ाए